आर्मी का वर्दी वाला, छोटू दादा पुलिस वाला। छोटू पुलिस। चलो उतरो नीचे। चल उतर दादा उतर। ओके। अब आगे से तुम कोई भी गाड़ी पकड़ के चल जाओ, मेरी ड्यूटी यही तक है। अब मैं आगे नहीं जा सकता। धन्यवाद साहब। क्या हो साहब, अपन ड्यूटी पे ना हो साहब। अबे कभी कभी ड्यूटी पे रह के है ना, कायदे कानून से थोड़ा ऊपर उठ के इंसानियत के बारे में भी सोचना पड़ता। और ये बात कभी नहीं भूलना कि सबसे बड़ा रिश्ता इंसानियत तो होता है।